Today, in the subject of the intellectual property right, we will study about the constitutional protection of property and intellectual property. Constitution mein intellectual property ka रक्षा के लिए क्या प्रावधान किया गया है, ये हम लोग आपको आज स्टडी करेंगे. इन टुडेज इकोनॉमिक एनवायरमेंट इंटेंजाइल एसेट्स आर बिकमिंग इंक्रीजिंगली इम्पोर्टेंट. इंटेंजाइल एसेट जो है आपको इम्पोर्टेंट होता जा रहा है. दीज एसेट्स विच आर द रिजल्ट ऑफ द ह्यूमन इंटेलेक्चुअल क्रिएटिविटी, इंटेलेक्चुअल क्रिएटिविटी का पार्ट है, सच एज इन्वेंशन, डिजाइन, नाउ हाउ and artistic creation are known as the intellectual property. Among the forms of the intellectual property specifically entitled to the legal protection are invention, trademarks, design, literary works, layout design of the integrated circuit and trade secret. As the volume of the trade in goods and services involving intellectual property has increased greatly in recent year, the importance of the protection of the intellectual property for world economy has grown enormously. The trades and goods and services ka jyada jo hai world mein, world economy mein aapko change ho raha hai, to usme aapko intellectual property ka role aapko pata chal raha hai. Inappropriate and insufficient protection of intellectual property can distort free trade. Ye free trade ko distort karta hai. In developing country, the protection of intellectual property rights is often insufficient. Developing country mein intellectual property right ko hamesha insufficient mana gaya. For example, developing countries often limit protection to a very narrow subject area. वेरी नो सब्जेक्ट एरिया में आपको डेवलपिंग कंट्री में आपको प्रोटेक्शन दिया गया है और प्रोवाइड प्रोटेक्शन फॉर ए ओनली शॉर्ट पीरियड ए टाइम और लैक स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट. जो डेवलपिंग कंट्री है उसमें आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का आपको महत्व जो है कम दिया गया है ना. सम डेवलप्ड कंट्रीज ऑल्सो हैव ए प्रॉब्लमेटिक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिजाइम्स, फॉर एग्जाम्पल open discriminated against foreign nations, hai na, provide excessive protection or otherwise have regimes so different from those employed by the rest of the world that its effect is discriminatory. To address the trade distorting effect these problems can cause, WTO sought to establish an appropriate framework for protection of the intellectual property. Protection of the intellectual property के बारे में बात करता है. इन ऑर्डर टू ब्रिंग ग्रेटर ऑर्डर टू द इंटरनेशनल ट्रेड, ए नंबर ऑफ इंटरनेशनल ट्रीटी ऑलरेडी फॉर्म ए कॉमन लीगल फ्रेमवर्क फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. कई जो है लीगल फ्रेमवर्क आपको, इंटरनेशनल ट्रीटी आपको बनाए गए हैं प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इंक्लूडिंग द पेरिस कॉन्वेंशन. पेरिस कॉन्वेंशन विच इंटर्ड इन टू द फोर्स in 1883 and covers patents, trademark and other intellectual property rights. ye aapko cover karta hai, patents cover karta hai, trademark cover karta hai, other intellectual property rights aapko cover karta hai. Berne convention which entered into the force in 1886 and covers copyright, hai na, Berne convention 1886 mein aapko laya gaya hai aur wo copyright cover karta hai. Recently, however, the country pay more attention to the trade-related aspects of this subject. They have frequently placed intellectual property protection on the agenda of trade negotiation. Countries recognize that as many governments as possible should take part in framing an international agreement establishing standards for the trade aspects protecting intellectual property. As a result, GATT negotiation initiated negotiation of the trade related aspects of the intellectual property rights. One of the most important new areas of included in the Uruguay round negotiation. GATT agreement jo kiya gaya to Uruguay round mein wo aapko
प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन के लिए था. फाइनली कंसेंसस ऑफ द ट्रिप्स एग्रीमेंट वॉज रीच्ड इन द मरक्कस इन 1984 एंड टूक इफेक्ट ऑन 1 जनवरी 1995. ये किया गया. तो इंस्ट्रूमेंट कैपेसिटी टू प्रोड्यूस और सिक्योर अदर इथिकल गोल्स द थर्ड अप्रोच इज ए लेबर थ्योरी दैट ग्राउंड्स प्रॉपर्टी क्लेम्स इन द प्रोडक्टिव एक्टिविटी. प्राइमरी अंडरस्टैंडिंग ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव ए बेसिक नॉलेज ऑन द इवोल्यूशन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एट द इंटरनेशनल लेवल. इंटरनेशनल कॉन्वेंशन ऑन डिफरेंट कैटेगरीज प्रॉपर्टी गिव यूनिफॉर्म इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स, है ना. तो व्हाट आर द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दैट इज गिवन हियर. नंबर वन इज द पेरिस कॉन्वेंशन. पेरिस कॉन्वेंशन इज एन इंटरनेशनल कॉन्वेंशन. ये आपके इंटरनेशनल कॉन्वेंशन है विच प्रोवाइड्स द कॉमन प्लेटफॉर्म फॉर प्रोटेक्शन ऑफ द इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी इन वेरियस कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड. प्रियर टू द एग्जिस्टेंस ऑफ एनी इंटरनेशनल कॉन्वेंशन इन द फील्ड ऑफ द इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी सीकिंग प्रोटेक्शन फॉर इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी इन वेरियस कंट्री वॉज डिफिकल्ट ड्यू टू द डाइवर्सिटी ऑफ देयर लॉज. पेरिस कन्वेंशन फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी वॉज कॉन्वेंड इन पेरिस इन 1883 एंड वॉज इनिशियली साइंड बाय द 11 स्टेट्स बाय द बीपो 2017. कन्वेंशन वॉज रिवाइज एट ब्रुसेल्स इन 1900 एट वॉशिंगटन in 1911 and at the Hague in 1925, at London in 1934 and at Lisbon in 1958 and at Stockholm 1961 and was amended in 1970-1979. ये पेरिस कन्वेंशन है ना. पेरिस कन्वेंशन के बारे में आपको दिया है कि इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी वॉज कॉन्वेंट इन द पेरिस इन द 1883, जिसमें कि 11 स्टेट्स ने पहले आपको साइन किया था पेरिस कन्वेंशन को. वॉज रिवाइज्ड इन ब्रुसेल्स इन 1900, अगेन रिवाइज्ड इन वॉशिंगटन इन 1911, अगेन रिवाइज्ड एट हूज इन 1925, एट लंदन 1934, एट लिस्बन इन 1958, एट स्टॉकहोम इन 1961 एंड वॉज एमेंडेड इन 1979. ये आपको पेरिस कन्वेंशन का, आपको ये जो ट्रीटी बनाई थी ये पेरिस कन्वेंशन का ये उसमें बनाई है. द पेरिस कन्वेंशन एड्रेसेस पेटेंट इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट्स ट्रेडमार्क्स वेल नोन मार्क्स नेम अनफेयर कंपटीशन. पेरिस कन्वेंशन में जो जो चीजें मार्क किया गया था वो सारा यहाँ लिखा गया है. ये पेटेंट के बारे में बताता है, इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट्स के बारे में बताता है, ट्रेडमार्क्स के बारे में बताता है, अनवेल नोन मार्क्स के बारे में बताता है, नेम एंड अनफेयर कंपटीशन के बारे में बताता है. द रिपब्लिक ऑफ इंडिया इज ए मेंबर ऑफ पेरिस कन्वेंशन सिंस दिसंबर 7, 1998 से रिपब्लिक ऑफ इंडिया भी पेरिस कन्वेंशन का पार्ट है. एट प्रेजेंट टोटल 171 नंबर ऑफ कंट्री आर पार्ट ऑफ द पेरिस कन्वेंशन. टोटल अभी 177 मेंबर कंट्री जो है पेरिस कन्वेंशन का आपको पार्ट आपको है. तो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्ट्रूमेंट जो आपको प्रोटेक्ट हो रहा है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का वो पेरिस कन्वेंशन से हो रहा है. पेरिस कन्वेंशन से ही आपको जो है वो आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन आपको हुआ था. पानी रहने दो. बर्ने कन्वेंशन. बर्ने कन्वेंशन वाज फॉर्मुलेटेड इन द ईयर 1886 फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क टू प्रोटेक्ट इन एन इफेक्टिव एंड यूनिफॉर्म ए मैनर एज ए पॉसिबल द राइट ऑफ द ऑथर इन देयर लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क. बर्ने कन्वेंशन जो हुआ था वो लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क को कन्वेंशन के लिए हुआ था. वो इसके पहले पेरिस कन्वेंशन में आपको लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क ये आपको नहीं था, है ना. तो लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क के लिए आपको बर्ने कन्वेंशन आपको हुआ था. To protect in an effective and uniform a manner as possible the right of the authors in their literary and artistic work is the aim of the convention BIPO 2007. Berne convention protects literary works, artistic work
dramatic work, musical works, cinematic works, and it also protect derivative works based on the pre-existing works, such as translation, adaptation, arrangement of the music and other alteration of a literary or the artistic work. Berne Convention states the duration of the copyright protection as 50 years after the author's death. कह रहे कि ऑथर्स डेथ का डेथ के साथ 50 इयर्स तक जो है कॉपीराइट जो है आपको प्रोटेक्ट रहेगा, है ना. द बर्न कन्वेंशन वाज रिसीव्ड सेवरल टाइम्स टू कोप विद द टेक्नोलॉजिकल चैलेंजेस दैट इज फर्स्ट रिवीजन टूक प्लेस इन बर्लिन इन 1908 फॉलोड बाय द रिवीजन इन द रोम इन 1928 एंड देन इन ब्रुसेल्स इन 1948 देन इन स्टॉकहोम in 1967 and in the Paris in 1961, है ना. बर्न कन्वेंशन को जो पहला जो took place था वो आपको 908 में था, और उसके बाद जो उसका रिविजन हुआ रोम में 1928 में हुआ, तब उसका अगेन रिविजन हुआ वो ब्रुसेल्स में 1948 में हुआ, देन अगेन रिविजन हुआ इसके स्टॉकहोम में हुआ 1967 में हुआ. Then again this revision will be done in the Paris in 1971. Basic principles of the Berne Conventions are the national treatment according to which works originating in one of the member states are given to the same protection in each to the member states as these grants to works of their own national. Automatic protection according to which such national treatment is not dependent on any formality, that is protection is granted automatically and is not subject to the formality of registration, deposit or the like, and independent of the protection according to which enjoyment and exercise of the right granted is independent of the existence of the protection in the country of origin of the work it is administered by the WIPO. ये आपको बर्न कन्वेंशन के बारे में आपको बताया जा रहा है ना. बर्न कन्वेंशन आपको 1886 में फॉर्मुलेट किया गया था, और बर्न कन्वेंशन लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क को के लिए किया गया था, टू प्रोटेक्ट एन इफेक्टिव यूनिफॉर्म मैनर द राइट्स ऑफ द ऑथर इन देयर लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क. बर्न कन्वेंशन है ना, लिटरेरी वर्क, आर्टिस्टिक वर्क, ड्रामेटिक वर्क्स, म्यूजिकल वर्क्स, सिनेमोग्राफिक वर्क्स, एंड ऑल्सो प्रोटेक्ट डेरिवेटिव वर्क्स बेस्ड ऑन अदर प्री एग्जिस्टिंग वर्क्स सच एज ट्रांसलेशन, एडप्शन, अरेंजमेंट ऑफ द म्यूजिक एंड अदर अल्टरेशन ऑफ लिटरेरी और आर्टिस्टिक वर्क. बर्न कन्वेंशन स्टेट्स द ड्यूरेशन ऑफ द कॉपीराइट प्रोटेक्शन एज 50 ईयर्स आफ्टर द ऑथर्स डेथ. ऑथर्स डेथ का 50 इयर्स तक जो है उसका कॉपीराइट प्रोटेक्शन रहेगा. द बर्न कन्वेंशन वाज रिफाइंड सेवरल टाइम्स टू कोप अप विद द टेक्नोलॉजिकल चैलेंज दैट इज फर्स्ट रिवीजन टुक प्लेस इन बर्लिन इन 908 फॉलोड बाय द रिवीजन इन द रोम इन 1928 इन ब्रुसेल्स इन 1948 इन स्टॉकहोम इन 1967 एंड इन पेरिस इन 1971. इसमें आपको सारे रिवीजन भी आपको बताए गए हैं कि आपका इसमें हुआ था. बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ द बर्न कन्वेंशन आर द नेशनल ट्रीटमेंट अकॉर्डिंग टू व्हिच वर्क्स ओरिजिनेटिंग इन वन ऑफ द मेंबर स्टेट्स आर टू बी गिवन द सेम प्रोटेक्शन ऑफ व्हिच मेंबर स्टेट्स एज दीज ग्रांट टू वर्क्स ऑन देयर नेशनल्स ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन अकॉर्डिंग टू व्हिच सच नेशनल ट्रीटमेंट इज नॉट डिपेंडेंट ऑन any formality, that is protection is granted automatically and is not subject to the formality of registration, deposit or the like, independent of protection, according to which enjoyment and exercise of the right granted is independent of the existence of the protection of the country origin of the work it is administered by the WIPO. WIPO isko jo hai administrator karta hai Berne convention ko, hai na. बर्न कन्वेंशन को WIPO जो है वो आपको एडमिनिस्ट्रेटर करता है. नेक्स्ट एग्रीमेंट वाज द मैड्रिड एग्रीमेंट.
मैड्रिड एग्रीमेंट वॉज फ्रेम्ड ऑन अप्रैल 14, 1891 विच डील्स विद द इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन ऑफ मार्क्स एंड प्रोटोकॉल रिलेटेड टू द मैड्रिड एग्रीमेंट कंक्लूडेड इन 1989 कॉन्ट्रैक्टिंग कंट्री टू दिस मैड्रिड एग्रीमेंट सिक्योर प्रोटेक्शन फॉर देयर मार्क्स एप्लीकेबल टू द गुड्स और सर्विसेस रजिस्टर्ड इन द कंट्री ऑफ ओरिजिन बाय फिलिंग द सेड मार्क्स एट द इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ड्यूरेशन ऑफ द प्रोटेक्शन इज वैलिड फॉर द 10 years एंड विच कैन बी रिन्यूड बाय पेइंग प्रिस्क्राइब्ड फीस करंटली टोटल 100 members are under Madrid Agreement covering 116 contracting countries. It is administered by the BPO. ये इसको भी BPO आपको administrator करता है. And currently covering 116 countries जो है उसका contracting countries है. And total 100 members है Madrid Agreement का. है ना? And duration of the protection for the valid for 10 years which can be renewed By paying prescribed fee, ये आपको goods and services के registration का के लिए apply करता है वो goods and services का secure को protection को ये apply करता है ये आपको Madrid agreement था next है patent cooperation treaty is an international treaty which assists applicants in seeking patent protection internationally for their invention it also helps patent offices with their patent granting decisions and facilitates public access to wealth of the technical information relating to the those inventions. PT was framed at Washington on June 19, 1970 and the latest amendment to the PCT regulation was done on 1 July 2017. They are currently 152 countries in the under Patent Cooperation Treaty 2017. तो देर आर करंटली 152 कॉन्ट्रैक्टिंग कंट्री इसमें पीसीटी टीटी में आपको है अभी साथ में पीसीटी वाज फ्रेम्ड एट वाशिंगटन ऑन June 19, 1970 एंड लेटेस्ट अमेंडमेंट ऑफ द पीसीटी रेगुलेशन वाज डन ऑन 1 July 2017 ये आपको किया इट आल्सो हेल्प्स पेटेंट ऑफिसेस with their patent granting decisions and facilitates public access to a wealth of technical information relating to those invention ye usko patent cooperation treaty hai it is an international treaty which assists applicant in seeking patent protection internationally for their invention it also help patent offices with their patent granting decision and facilitates public access to a wealth of technical information relating to those invention PCT was framed at the Washington on June 19 1970 and the latest amendment to the PCT regulation was done on 1 July 2017 there are currently 152 contracting country patent corporation treaty hai na then again the TRIPS argument TRIPS Trade related aspects of the intellectual property rights agreement is a multi level agreement on which intellectual property which came into force on 1 January 1995 TRIPS agreement is administered by a World Trade Organization it is an attempt to narrow the gaps in the way these rights are protected around the world and to bring them under common international rules WTO 2017 the agreement operates on a foundation of the two of the existing conventions by embodying the substantive provision of the Paris and Berne convention Paris convention mein kya hua tha usko mila karke Berne convention mein kya hua tha usko mila karke dono ko foundations ko mila karke aapko TRIPS agreement aapko ready kiya gaya as well as adding new provisions kuch naye provision jo hai usme aapko add kiye the types of the intellectual property covers by the TRIPS agreement are copyright and related right trademarks including service marks geographical indication industrial designs patent layout designs of integrated circuits and undisclosed information including trade secrets
it establishes minimum levels of protection that each government has to be give to the intellectual property of the fellow of the WTO member, है ना? तो ये आपको ट्रिप्स एग्रीमेंट आपको ये आपको कवर करता है. ट्रिप्स एग्रीमेंट रिलेटेड टू द रिलेटेड लाइट्स, ट्रेडमार्क्स इंक्लूडिंग सर्विस मार्क्स, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, इंडस्ट्रियल डिजाइंस, पेटेंट्स, लेआउट डिजाइंस ऑफ इंटीग्रेटेड सर्किट्स एंड अनडिस्क्लोज इंफॉर्मेशन इंक्लूडिंग ट्रेड सर्किट. ये जो है पेरिस इन्वेंशन और बर्न कन्वेंशन दोनों को मिला करके ये किया गया था. एंड कुछ एडिंग न्यू प्रोविजंस उसमें एड करके ये उसमें आपको आपको किया गया था, है ना? ट्रिप्स एग्रीमेंट इज एडमिनिस्ट्रेटेड बाय ये WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन विच कम इनटू फोर्स ऑन 1 जनवरी 1995. ये उसमें किया गया था 1995 में. ये ट्रिप्स रिलेटेड एसेट्स एस्पेक्ट्स ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, है ना? ट्रिप्स मीन्स ट्रेड रिलेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट एग्रीमेंट. ये आपको मल्टी लेवल मल्टीलेटरल एग्रीमेंट ऑन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है. अगला है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन विपो. विपो इज द ग्लोबल फोरम ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सर्विसेज पॉलिसी इंफॉर्मेशन एंड कॉपरेशन विच इस्टेब्लिश इन द ईयर 1967. मिशन ऑफ द विपो इज टू लीड द डेवलपमेंट ऑफ द बैलेंस्ड एंड इफेक्टिव इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सिस्टम दैट इनेबल्स इनोवेशन एंड क्रिएटिविटी फॉर द बेनिफिट ऑफ द ऑल. WIPO has 191 member states and headquarters at Geneva, Switzerland. WIPO administers convention, namely PCT, the International Patent System, Madrid. है ना? ये आपका WIPO का था. तो ये आपको क्या क्या conventions and treaty है इसके बारे में आपको आज हमने डिंग किया. क्या जो है ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या प्रोविजन है, कैसे कैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का वो बना. ये सारे छह जो है हम लोगों ने आज जो है वो हम लोगों ने डील किया. अटेंडेंस ले लेते हैं अभी, अटेंडेंस सभी का. अभिषेक दुबे जी 02, आकाश पवार जी 03, हिमांशु जी 17, ऋषभ नायक जी 54, रौनक कुमार जी 39, शेखर जी 41, अंकित शर्मा जी 06, चंदन शाह जी 8, हृदेश जी 19, जैनेश चौहान जी 22, कौशल जी 25, इलेवन पार्टिसिपेंट्स आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं. कौशल जी 25, जैनेश चौहान जी 22, हृदेश जी 19,
चंदन शाह जी 8, अंकित शर्मा जी 6, शेखर जी 41, रौनक कुमार जी 39, ऋषभ नायक जी 54, हिमांशु जी 17, आकाश पवार जी 3, अभिषेक दुबे जी 02। ये 11 पार्टिसिपेंट्स आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में अगले थर्सडे को ईआईटी का एमसीक्यू टेस्ट ले लेंगे। अगले थर्सडे को डेट 29 है, 29 को ईआईटी का एमसीक्यू टेस्ट वो ले लेंगे। आपको मैं व्हाट्सएप से नोटिस भेज दूंगा अगले थर्सडे को, है ना। 29 का आपको ले लेंगे। तो एमसीक्यू टेस्ट लेना जरूरी है। और मार्च जो है आपका उसी पे लगेगा। तो ये आपको अगले थर्सडे को एमसीक्यू टेस्ट के लिए, इस बार भी मैंने, चूंकि आप लोग को असाइनमेंट मैंने दिया हुआ था, इसीलिए मैंने इस बार लिया नहीं, एमसीक्यू टेस्ट लिया नहीं। तो अगले थर्सडे को ईआरटी का एमसीक्यू टेस्ट ले लेंगे। इन टूडेज इकोनॉमिक इन्वायरमेंट इंटेंजाइल एसेट्स आर बिकमिंग इंक्रीजिंगली इम्पोर्टेंट। जो इंटेंजाइल एसेट्स है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है। दीज एसेट्स विच आर द रिजल्ट ऑफ द ह्यूमन इंटेलेक्चुअल क्रिएटिव एक्टिविटी, जो ह्यूमन इंटेलेक्चुअल क्रिएटिव एक्टिविटी का से बनता है, जैसे इन्वेंशन, डिजाइन, नाउ हाउ, आर्टिस्टिक क्रिएशन, ये सारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अंदर आते हैं। अमॉन्ग द फॉर्म्स ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी स्पेसिफिकली इंटेटल टू द लीगल प्रोटेक्शन आर इन्वेंशन, ट्रेडमार्क्स, डिजाइंस, लिटरेरी वर्क्स, लेआउट ऑफ द डिजाइंस ऑफ द इंटीग्रेटेड सर्किट एंड ट्रेड सर्किट। एट द वॉल्यूम ऑफ द ट्रेड इन गुड्स एंड सर्विसेज इन्वॉल्विंग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हैज इंक्रीज ग्रेटली इन द रिसेंट ईयर्स। द इम्पोर्टेंस ऑफ द प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी फॉर द वर्ल्ड इकोनॉमी हैज ग्रोन इनॉर्मसली। इनोप्रिएट एंड इनसफिशियंट प्रोटेक्शन ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कैन डिस्टॉर्ट फ्री ट्रेड। इन डेवलपिंग कंट्री प्रोटेक्शन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट इज ऑफन इनसफिशियंट। डेवलपिंग कंट्री जैसे इंडिया का है, उसमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का प्रोटेक्शन अभी भी जो है आपको इनसफिशियंट है। वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पे ध्यान नहीं देते हैं। इसी वजह से है कि डेवलपिंग कंट्री आपको ज्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं कर पाई है। डेवलपिंग कंट्री ऑफ लिमिट द प्रोटेक्शन ऑफ द वेरी नो सब्जेक्ट एरिया, बहुत कम सब्जेक्ट एरिया पे वो आपको करते हैं। और प्रोवाइड प्रोटेक्शन फॉर ओनली ए शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम और लैक ऑफ स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट। सम डेवलप्ड कंट्री ऑल्सो हैव ए प्रॉब्लमेटिक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिजाइम्स that for example openly discriminated against foreign nations, provide excessive protection or otherwise have regimes so different form of those employed by the rest of the world that its effect is discriminatory. ye developing country mein aur developed country mein aapko bahut zyada fark hai. developed isliye hai ki wo patent zyada pe banata hai, patent zyada karwata hai, intellectual property right pe zyada dhyan deta hai, है ना। तो वहां पर ये उस पर ज्यादा ध्यान देता है। और दूसरा आपको जो डेवलप्ड कंट्री है, डेवलप्ड कंट्री का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है आपको इसी से ज्यादा होता है, क्योंकि वो ज्यादा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट कराता है और उसके पास कॉपीराइट उसके पास काफी होते हैं और वो बिजनेस में आपको गेन करता है। तो ये जो है इन डेवलपिंग कंट्री द प्रोटेक्शन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट इज ऑफ इनसफिशियंट। डेवलपिंग कंट्री में वो नहीं होता है, तो इसीलिए डेवलपिंग कंट्री अभी पूरा डेवलप्ड आपको नहीं है। जो
पहला आपको जो एग्रीमेंट हुआ था, गेट हुआ था, पहले जो आपको हुआ था पेरिस कॉन्वेंशन विथ इंटर्ड इनटू फोर्स इन 1883 एंड कवर द पेटेंट्स ऑफ द ट्रेडमार्क्स अदर इंडस्ट्रियल पेटेंट राइट्स, तब बर्न कन्वेंशन आया 1886 में एंड कवर्स द कॉपीराइट, कॉपीराइट को कवर किया वो बर्न कन्वेंशन। तो ए नंबर ऑफ इंटरनेशनल ट्रीटी एरोडी फ्रॉम द कॉमन लीगल फ्रेमवर्क, उसमें अब भी आया उस सारे, अभी हम लोगों ने उसका जो है अब स्टडी किया रिसेंटली। हाउएवर ए कंट्रीज पे मोर अटेंशन टू द ट्रेड रिलेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ दिस सब्जेक्ट, दे हैव फ्रीक्वेंटली प्लेस्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन ऑन द एजेंडा ऑफ द ट्रेड नेगोशिएशन, वो ट्रेड नेगोशिएशन के लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन को यूज करते हैं। कंट्रीज रिकॉग्नाइज दैट एज मैनी गवर्नमेंट्स एज पॉसिबल शुड टेक पार्ट इन फ्रेमिंग एन इंटरनेशनल एग्रीमेंट establishing standards for the trade aspects of the protecting intellectual property. As a result, GATT negotiator instituted negotiations on the trade-related aspects of the intellectual property rights. One of the most important new areas are included in the Uruguay round of negotiation. A final conclusion of the TRIPS agreement was reached in Marcus in April 94 and took effect on 1 January 1995. तो ये उरुग्वे राउंड का ट्रिप्स एग्रीमेंट मार्कस में अप्रैल 1994 में हुआ था, फिर उसको टुक इफेक्ट 10/1995, है ना। प्राइमरी अंडरस्टैंडिंग ऑन द डेवलपमेंट ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव बेसिक नॉलेज ऑन द इवोल्यूशन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एट द इंटरनेशनल लेवल। International Convention on Different Categories of Intellectual Property gives the uniform in terms of the international standard. ये आपको देता है। तो origin and development of the intellectual property that have been taken place with the Paris Convention. Paris Convention से हुआ। Paris Convention is an international convention which provides the common platform for protection of industrial property in various countries of the world. Prior to the existence of any international convention in the field of the industrial property, seeking protection for industrial property in various countries was difficult due to the diversity of their law. Paris Convention for the Protection of the Industrial Property was convened in Paris in 1883 and was initially signed by the 11 states before 2017. Convention was ratified at Brussels in 1900, at Washington in 1911, at The Hague in 1925, at London in 1934, at Lisbon in 1958, at Stockholm in 1965-67, and was amended in 1960-79. जो कब कब उसका amendment हुआ था, कब कब उसका revision हुआ, ये सारा Paris Convention का ये आपको यहाँ आपको दिया हुआ है ना। पेरिस कन्वेंशन में क्या क्या हुआ था ये यहाँ पर आपको मेंशन किया हुआ है। पेटेंट हुआ था, इंडस्ट्रियल डिजाइन राइट्स हुआ था, ट्रेडमार्क्स हुआ था, वेल नाउन मार्क्स हुआ था, नेम्स एंड अनफेयर कंपटीशन हुआ था, ये आपको दिया हुआ है। रिपब्लिक ऑफ इंडिया इज ए मेंबर ऑफ पेरिस कन्वेंशन सिंस 1998 से पेरिस कन्वेंशन का मेंबर हुआ। एट प्रेजेंट टोटल 177 मेंबर कंट्रीज आर पार्ट ऑफ द पेरिस कन्वेंशन। पेरिस कन्वेंशन का पार्ट है 177 मेंबर कंट्रीज जो है पेरिस कन्वेंशन का पार्ट है, ये आपको दिया हुआ है। पेरिस कन्वेंशन जो आपको जो हुआ था, तो देखिए इसका बढ़ते जा रहा है जो नंबर ऑफ कंट्री जो है ना वो बढ़ते जा रहा है, क्योंकि ये फ्रूटफुल है। जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है वो फ्रूटफुल है। कोई भी आदमी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट बना सकता है, और जिसने बना लिया और वो जो है प्रॉपर्टी गेन करेगा, इकोनॉमिक गेन करेगा, डॉलर गेन करेगा। तो ये किसी भी कंट्री के लिए, किसी भी नेशन के लिए ये जो है आपको
ये जरूरी है। तो इसके जो मेंबर कंट्री हैं वो उसके बढ़ते जा रहे हैं कि भाई जो है, तो मेंबर कंट्री इसके जो है बढ़ते जा रहे हैं, तो जो जो इसमें कमियां रहती हैं वो उसका रिवीजन करके, अमेंडमेंट कर देता है, नेक्स्ट में अमेंडमेंट हो गया, उसका रिवीजन हो गया। पहले 11 स्टेट थे, अभी 117 मेंबर कंट्री है ना। जब जब शुरुआत हुआ था पेरिस में, तब 11 ही स्टेट थे, है ना, और अभी 177 कंट्री इसके जो पेरिस कन्वेंशन के मेंबर हैं। दूसरा था बर्ने कन्वेंशन। बर्ने कन्वेंशन आपको 1886 में शुरू हुआ, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ द लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क, है ना, टू प्रोटेक्ट इन एन इफेक्टिव एंड यूनिफॉर्म ए मैनर एज द पॉसिबल द राइट्स ऑफ द ऑथर्स इन द लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क, के लिए शुरू हुआ, इज द एम ऑफ द कन्वेंशन, है कि नहीं। बर्ने कन्वेंशन प्रोटेक्ट्स लिटरेरी वर्क, आर्टिस्टिक वर्क, ड्रामेटिक वर्क, म्यूजिकल वर्क, सिनेमेटोग्राफिक वर्क, एंड ऑल्सो प्रोटेक्ट डेरिवेटिव वर्क बेस्ड ऑन द प्री एग्जिस्टिंग वर्क, सच एंड ट्रांसलेशन, एडप्टेशन, अरेंजमेंट ऑफ द म्यूजिक एंड अदर अल्टरेशन ऑफ द लिटरेरी आर्टिस्टिक वर्क, ये सारे को बर्ने कन्वेंशन जो है प्रोटेक्ट करता है ना। तो बर्ने कन्वेंशन जो है आपको, ड्यूरेशन ऑफ द कॉपीराइट प्रोटेक्शन इज 50 ईयर्स आफ्टर द ऑथर्स डेथ, ये उसको लागू कर रहा है। द बर्ने कन्वेंशन वाज रिवाइज सेवरल टाइम्स टू कोप अप विद द टेक्नोलॉजिकल चैलेंजेस, दैट इज द फर्स्ट रिविजन टुक प्लेस इन द बर्लिन इन 1908 में, पहला उसका रिविजन हुआ, फॉलोड बाय द रिविजन इन रोम इन 1928, ये उसका रिविजन हुआ, ब्रुसल्स में 1948 में उसका रिविजन हुआ, स्टॉकहोम में इन 1967 में उसका रिवीजन हुआ, एंड इन पेरिस 1971 में इसका रिवीजन हुआ, है ना। बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ द बर्ने कन्वेंशन आर द नेशनल ट्रीटमेंट अकॉर्डिंग टू विच वर्क्स ओरिजिनेटिंग इन वन ऑफ द मेंबर स्टेट्स आर टू बी गिवन द सेम प्रोटेक्शन ऑफ मेंबर स्टेट एज दिस ग्रांट टू वर्क ऑन देयर नेशनल ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन। अकॉर्डिंग टू वच सच नेशनल ट्रीटमेंट इन नॉट डिपेंडेंट ऑन फॉर्मली, है ना, इंडिपेंडेंट प्रोडक्शन में दिया, इट इज एडमिनिस्ट्रेटेड बाई बीपो, बर्ने कन्वेंशन बीपो के द्वारा ही जो है एडमिनिस्ट्रेटर हो रहा है। नेक्स्ट वाज द मैड्रिड एग्रीमेंट। मैड्रिड एग्रीमेंट वाज फ्रेम्ड ऑन अप्रैल 14, 1891, विच डील्स विद द इंटरनेशनल रजिस्ट्रेशन ऑफ मार्क्स ऑफ द प्रोटोकॉल रिलेटेड मैड्रिड एग्रीमेंट कंक्लूडेड इन 1989। कंट्री कंट्री टू दिस मैड्रिड एग्रीमेंट सिक्योर प्रोटेक्शन फॉर देयर मार्क्स एप्लीकेबल टू द गुड्स और सर्विसेज रजिस्टर्ड इन द कंट्री ऑफ द ओरिजिन बाय फिलिंग द सेड मार्क्स एट द इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। ड्यूरेशन ऑफ द प्रोटेक्शन इज वैलिड फॉर 10 ईयर्स एंड विच कैन बी रिन्यूड बाय द पेइंग प्रिस्क्राइब्ड फी। करंटली टोटल 100 मेंबर्स आर अंडर मैड्रिड एग्रीमेंट कवरिंग 116 कंट्रैक्टिंग कंट्री, 116 इसके मैड्रिड एग्रीमेंट के कंट्रैक्टिंग कंट्री हैं। इट इज एडमिनिस्ट्रेटेड बाय द बीपो, बीपो के द्वारा जो है ये एडमिनिस्ट्रेटर होता है ना। मैड्रिड एग्रीमेंट ये गुड्स एंड सर्विसेज का जो मार्स होता है उसी को अप्लीकेबल है, ये है ना, मैड्रिड एग्रीमेंट। देन पेटेंट ऑन पेटेंट कॉपरेशन ट्रीटी। द पेटेंट कॉपरेशन ट्रीटी इज एन इंटरनेशनल ट्रीटी, ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, विच असिस्ट एप्लीकेंट इन सीकिंग पेटेंट प्रोटेक्शन इंटरनेशनली फॉर द इन्वेंशन, जो ये एप्लीकेंट्स को इंटरनेशनली जो है प्रोटेक्ट करता है। इट ऑल्सो हेल्प पेटेंट ऑफिसेस विद देयर पेटेंट ग्रांटिंग डिसीजन, पेटेंट ग्रांटिंग डिसीजन के लिए वो हेल्प करता है, एंड फैसिलिटेट पब्लिक एक्सेस टू ए वेल्थ ऑफ टेक्निकल इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू दोज इन्वेंशन। पीसीटी वाज फ्रेम्ड एट वाशिंगटन ऑन जून 19, 1970, एंड द लेटेस्ट अमेंडमेंट ऑफ द पीसीटी रेगुलेशन वाज डन ऑन 1 जुलाई 2070 में किया गया था, एंड देर आर करंटली 152 कंट्रैक्टिंग कंट्रीज,
है ना, पेटेंट कॉन्फ्रेंस टीटी में 152 कंट्रैक्टिंग कंट्री आपको पार्टिसिपेट कर रहे है कि नहीं। तो ये आपको पेटेंट कॉन्फ्रेंस टीटी था।